बाप बाप होता है। जो भी दुनिया आपकी आगे पीछे घूम ले, आपकी मदद कर ले, बाप बाप है। उंगली पकड़ के आपको चलाना सिखाता है। पहली खुशी भी उसी को होती है जब आप दुनिया में आते हो, आपको अपना नाम देता है। सोचे ना कितनी बड़ी बात है कि आपको अपना नाम दे रहा है, फला इब्ने फला। किसके बेटे हो? दुनिया ये पूछती है ना, किसके बेटे हो? तो आप सोचे ना कि कितना मेरे ऊपर वो कर्म करता है, कितनी मेहनत करता है। जो